ये है फीटल डॉपलर, इससे बच्चे की धड़कन सुनी जाती है। चलिए आपको दिखाते हैं कि बच्चे की धड़कन कैसे सुननी है और किस पोजीशन में सुननी है। ये पेशेंट है, पूरा 9 मंथ प्रेग्नेंट है, फुल टर्म प्रेगनेंसी है। बच्चे की धड़कन ज़्यादातर 80-90% केसेस में धड़कन इसी लाइन पे मिलती है, ये दोनों तरफ। इसके अलावा अगर बच्चा ऑक्सीपिटो पोस्टीरियर पोजीशन पे है तो धड़कन यहाँ कहीं मिलती है, इस जगह थोड़ा नीचे यहाँ पे, वैसे ही इधर भी। और अगर बच्चा ट्रांसवर्स पोजीशन पे है, मतलब ऐसे लेटा हुआ है, तो बच्चे की धड़कन या तो यहाँ मिलेगी या यहाँ मिलेगी या फिर यहाँ मिलेगी या यहाँ मिलेगी। ये डिपेंड करता है कि बच्चे का बैक किस साइड पे है। अगर बच्चे का बैक इधर है तो इस साइड मिलेगी, अगर बच्चे का बैक इधर है तो इस साइड मिलेगी। जब पेशेंट हमारे पास लेबर पेन के साथ आती है और बच्चा एकदम नीचे धर चुका होता है, उस कंडीशन में बच्चे की धड़कन एकदम पास ले आओ, फिर एकदम बीच में यहाँ कहीं नीचे मिलेगी, यहाँ पे। ये तब यहाँ पे तब मिलती है जब बच्चा एकदम नीचे चला जाता है। अब देखते हैं इस पेशेंट की धड़कन हमें कहाँ मिलती है। देखिए, इस पेशेंट की धड़कन हमको यहाँ पे मिली है। ये थोड़ा लेबर पेन में तो है, लेकिन अभी बच्चा बिल्कुल भी नीचे नहीं है, ऊपर ही है और बच्चा सीधा है, इसलिए हमें ये इस लाइन पे धड़कन हमें मिल गई। तो ज़्यादातर हमें धड़कन सुनने के लिए बहुत इधर उधर ढूंढने की ज़रूरत नहीं रहती है। आप इसी लाइन में धड़कन सुनिए, ज़्यादातर इसी लाइन में धड़कन मिल जाती है।